हाय बच्चों, कैसे हैं आप। आज हम जानेंगे फोनिक साउंड ऑफ ई के बारे में। तो आइए देखते हैं बच्चों। ये क्या है? बी यानी व। क्या बोलेंगे इसे हम? वी व। ये है ई, इसमें किसका साउंड है बच्चों? ई। इसे क्या बोलेंगे? ए। ये क्या है? डी यानी ड। ये मिलकर क्या हो जाएगा? बेड। क्या हो जाएगा? वेड। ये क्या है? एफ यानी फ। ई ए डी ड। क्या हो जाएगा? फेड। इसी तरह ये हो जाएगा रेड। ये है एन न ई ए टी ट नेट। पी प ई ए टी पेट। ये है जेट। एफ फ ई ए एल फेल। वेल। बेल। बी व ई ए जी ज। इसी बोलेंगे हम बैग। बेड। डेन। बैट। बेल। कैग। फेड। हैन। गेट। फेल। लेग। लेड। मैन। जेट। सेल। इसी तरह हम बच्चों प्रैक्टिस में बच्चों को मैच कराने के लिए दे सकते हैं। ये वर्कशीट बनाई है मैंने, तो इसी तरह आप भी दीजिए बच्चों को वर्कशीट में ये मैचिंग करने के लिए। तो बच्चे पिक्चर्स देख के आसानी से मैच कर पाएंगे। ये क्या है? वेल। तो ये वेल मैच होगा यहाँ पे। ये है फेल। ये है नेट। बेल। अगर आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।